अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू बर्ड्स हाउस। एक बार फिर से प्यारे प्यारे परिंदों के साथ मैं मौजूद हूँ वारसी बर्ड शॉप पे, जिसकी लोकेशन है रावलपिंडी कॉलेज रोड बर्ड्स मार्केट में। आज देखते हैं कि इनके पास कौन कौन से बर्ड्स मौजूद हैं और ये उनकी क्या क्या डिमांड कर रहे हैं। तो चलें टाइम जाए के बगैर आगे बढ़ते हैं, अजान भाई से मिलते हैं, इनसे पूछते हैं कि इनके पास कौन कौन से बर्ड्स मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम अजान भाई, कैसे हैं आप? नाम खैरियत अल्लाह से का शुक्र आपने। हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। इतनी गर्मी में भी आपने माशाल्लाह काफ़ी वैरायटी रखी हुई है। तो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारा होलसेल तकरीबन लव बर्ड का काम है, तो रेट इंशाल्लाह आपको मुनासिब ही मिलेंगे। ठीक हो गया। ऑस्ट्रेलियन है, 600 रुपये का बड़ा जोड़ा ब्रीडर आपको मिल जाएगा। ठीक है, ये नीचे भी पड़े हुए हैं। ठीक हो गया। 600 रुपये का आपको बड़ा ब्रीडर 600 का जोड़ा। बड़ा ब्रीडर जो है तो अब कॉकटेल पे आ गए, ग्रे कॉकटेल आपको 250 रुपये का बड़ा जोड़ा मिल जाएगा। ठीक है। येलो का कॉमन आपको 3800 रुपये का, और वाइट इनो रेड ही पड़ा हुआ, ये आपको 4500 रुपये का बड़ा जोड़ा मिल ये जाएगा। फाइनल रेट है। फाइनल रेट। ठीक है। इधर आ चल भाइयों काफी तादाद में आपके पास पड़ा हुआ है। अल्बाइनो रेड है कि 8 8 9 9 माह के पड़े हैं पीस, ठीक है। तकरीबन सारे बड़े ही हैं। इस साल आपके पास अच्छी ब्रीड करेंगे। ये इसका बड़ा जोड़ा आपको फाइनल 6000 रुपये का मिल जाएगा। फाइनल 6000 का जोड़ा। सब रेड आइज है। सब रेड है ये। ठीक है। और ये भी लव बर्ड में ये काफी सारे वैरायटी लव है। बर्ड पड़े हैं, इसमें से पथनाटा रेड भी पड़े हैं, ब्लैक भी पड़े हैं। ये आपको 2000 रुपये का जोड़ा मिल जाएगा, जो सा मर्जी ले लो। 2000 का जोड़ा। ये तो फिर ऑफर वाली बात है। ऑफर वाली ये बात। तो रेट नहीं है, ऑफर है। ऑफर। ठीक है, ये ऑफर लग गई है तो इसका मतलब है कि अल्बाइनो व्यूअर ब्लैक ऑफर भी को। 2000 रुपये का आपके लिए। वाह, जबरदस्त। ये 2000 का पीस है या पेयर है? पेयर। पेयर है। ये तो फिर बड़ी कमाल की ऑफर लग पूरे पाकिस्तान में इंशाल्लाह सबसे कम रेट मिलेंगे। रही ये क्रीनो आ गए रेड आई में, है। ये आपको मिल जाएगा फाइनल 8000 रुपये का जोड़ा। ये भी ऑफर, इसका भी रेट इस टाइम तेज हो गया, 12 लाख का रेट हो गया इसका। ठीक हो गया। और इंशाल्लाह और ऊपर जाएंगे, लेकिन हमारी दुकान से आपको 8000 रुपये का पेन मिल जाएगा। 8000 का पेयर मिलेगा माशाल्लाह जी, ये बहुत ही खूबसूरत बात ये है। सारे और ब्लैक स्प्लिट पड़े हैं, रेड आई के 2000 रुपये का बड़ा पेन। 2000 का पेयर है। और ये फिचर कितने के? पड़े हैं, 1000 रुपये का जोड़ा मिल जाएगा। 1000 रुपए का जोड़ा। 1000 रुपये का जोड़ा। और ये ये डकीनो पड़े हैं, सारे बड़े पीस हैं, आपको 7500 रुपये का बड़ा जोड़ा मिल जाएगा। 7500 फाइनल रहेगा। 7000 का जो 7000 7000 का 7000। रहेगा। और ये भी ये कुछ भी फाइनल अल्बाइनो रहेगा। रेड ही पड़े हैं, इसमें 5 माह के भी पीस हैं, 6 माह के भी हैं, 7 माह के भी हैं, वही रेट है 6000 का जोड़ा। 6000 का जोड़ा। और बेंगलाइज पड़ी हैं, 800 रुपये का बड़ा ग्रीडर जोड़ा आपको मिल जाएगा। 800 का ब्रीडर जोड़ा। फिंचेस जेब्रा फिंचेस पड़ी हैं, 700 रुपये का बड़ा जोड़ा मिल जाएगा। ये फोन जावा लगेगी हमारे पास, अरे बड़े पीस भी मिल जाएंगे, पट्टे भी मिल जाएंगे। ये 10,000 रुपये का जोड़ा आपको मिल जाएगा। मतलब गर्मी खत्म होगी तो इन्होंने ब्रीड गर्मी कर देनी खत्म है। होगी तो ब्रीड इनके स्टार्ट है। 10,000 रुपये का बड़ा जोड़ा। 10,000 का बड़ा जोड़ा है। फाइनल है या बुके में कोई गुंजाइश होगी? कर देंगे, 9.5 का दे देंगे। सारे लोग कर दीजिए। अरे ये एक कमल लटीनो का पेड़ 2500 है। रुपये का जोड़ा मिल 2500 का जाएगा। जोड़ा। अल्बाइनो अल्बाइनो ब्लैक है। 2000 रुपये का। और एक ये पेड़ पड़ा हुआ है। 1500 रुपये का जोड़ा आपको ब्लैक का मिल जाएगा। ब्लू फिशरी 1500 रुपये का जोड़ा। जी तो व्यूअर्स, ये थी आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अजान भाई से इनका नंबर लेते हैं ताकि आपको रास्ता करने में आसानी हो। जी अजान भाई। मेरा नंबर 031815600000। जी तो व्यूअर्स, ये थी आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस धमाकेदार ऑफर से फ़ायदा उठाएं।